गुड मॉर्निंग बेटा। गुड मॉर्निंग मैम। हाँ जी बेटा, आज की हमारी एक्टिविटी है नाव बनाना। मैं आज आपको नाव बनाना मतलब किश्ती बनाना सिखाऊंगी। ठीक है? आती है किसी को किश्ती बनानी? ठीक है, चलो पहले मैं आप सभी को सिखाती हूँ। ये पेज है, ये लो, वो दे दो, अपने अपने पेज दे लो। ये लो आप, ये लो, ये लो बेटा, आगे हो, आगे हो। देखो सारे मेरी तरफ देखो, फोल्ड करो इसको सारे बच्चे। ये पेज है ना, इसको फोल्ड करो ऐसे। बनाओ बेटा, विक्रम बनाओ आप भी। शाबाश, ऐसे फोल्ड किया। अब इसको ऐसे फोल्ड करो, दूसरी तरफ से फोल्ड करो। शाबाश, आराम से। हाँ ऐसे। अब देखो कैसे करना है, इसको ऐसे फोल्ड करना है, ऐसे बना दो सारे। हाँ जी शाबाश, ऐसे इस शेप का बन जाएगा। ठीक है, बन गया, वेरी गुड। अब इसको ऐसे फोल्ड करो। ठीक है, अब ऐसे, और दूसरी तरफ को भी ऐसे फोल्ड कर देना है। अब इसको ऐसे खोलना है और ऐसे। ये बन गई हमारी किश्ती। क्या बन गई? बोलो बेटा, किश्ती। दिखाओ अपनी अपनी। शाबाश, बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलो सभी क्लैपिंग कर दो।